बहुत समय पहले एक राजा था जो अपने महल में सब कुछ होते हुए भी भीतर से बेचैन था। वो शांति की तलाश में अपना राज्य छोड़कर निकल पड़ा। पहाड़ों, नदियों, मंदिरों, सब जगह भटका, पर मन को चैन नहीं मिला। एक दिन वो एक रहस्यमयी जंगल में पहुंचा। वहां उसे एक पवित्र पत्थर मिला, जिसे छूते ही उसका मन शांत हो गया। वह पत्थर वन देव पंजुर्ली देव का प्रतीक था, इस जंगल के लोगों के रक्षक देव। राजा ने गांव वालों से कहा, मुझे ये देवता अपने राज्य में चाहिए। गांव वालों ने कहा, ठीक है, पर हमें बदले में हमारी जमीन और इस जंगल की आजादी चाहिए। राजा ने वचन दिया, जब तक मेरा वंश जिएगा यह जमीन तुम्हारी रहेगी। देव ने चेतावनी दी, अगर कोई इस वादे को तोड़ेगा तो मेरे साथ गुल्लिगा देव का क्रोध उस पर बरसेगा। सालों बाद राजा का एक लालची वंशज आया। उसने वादा तोड़ा, जमीन छीनने की कोशिश की। भूतकोला के नर्तक ने जब देव से न्याय मांगा तो देव ने अपना रूप दिखाया और नर्तक रहस्यमयी तरह से जंगल में गायब हो गया। राजा का वंशज भय से कांपते हुए मरा। सालों बाद वही नर्तक का बेटा शिवा बड़ा हुआ। वो देव पूजा में विश्वास नहीं रखता था। उसका मालिक जमींदार साहिब दिखावे में नेक लेकिन अंदर से लालची था। वो धीरे धीरे गांव वालों की जमीन हड़पने लगा। शिवा को जब ये सच्चाई पता चली तो उसने देवों की शपथ लेकर साहिब के खिलाफ विद्रोह किया, लेकिन साहिब ने गांव पर हमला कर दिया। तभी जंगल में गड़गड़ाहट हुई, हवा भारी हो गई और शिवा के भीतर गुल्लिगा देव की आत्मा जाग उठी। वो अपने गांव, अपने देव और अपने पिता के न्याय के लिए लड़ा। साहिब का अंत हुआ और जब सब कुछ शांत हुआ, शिवा उसी जंगल की गहराइयों में चला गया जहां उसके पिता कभी गायब हुए थे। लोग कहते हैं, आज भी भूत कोला की रातों में वनदेव और गुल्लिगा देव की आत्माएं उस जंगल की रक्षा करती हैं।